मेरे जितने भी सीनियर ऑपरेटर भाई लोग हैं उनसे मैं एक ही बात पूछना चाहता हूँ, ये जो सिग्नल आप देख रहे हो ना, ये तो मशीन अभी आइडल है, इसके लिए ये सिग्नल ठीक है, लेकिन ये जो सिग्नल है बहुत परेशान करता है, ठीक है। और ये सिग्नल किसके लिए है? मशीन में कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, लेकिन ये मशीन, ये जो सिग्नल है ना, मशीन को 1 से 1.5 मिनट चलाने के बाद एक लगातार इसको सिग्नल मारता है, ठीक है। इस सिग्नल का क्या सोल्यूशन है? और ये देखो हुंडई के 140 मशीन है, ठीक है, 2019 का मॉडल है। इसका सॉल्यूशन क्या है? इसका प्रॉब्लम क्या है? सिग्नल किसके लिए देता है? ये मैं मेरा सीनियर ऑपरेटर भाई लोगों से पूछता हूँ, ठीक है। इसका सॉल्यूशन क्या है? कमेंट में बता के जाना प्लीज़ यार, बहुत हेल्प होएगा।